से ही किया हुआ है. तो रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड आई मस्ट राइट इट हियर रीअसेसमेंट ऑफ लायबिलिटीज. रिवैल्यूएशन वर्ड इज ऑलवेज बीइंग यूज्ड विद एसेट बिकॉज वैल्यूएशन इज बीइंग डन बाय सम सर्वेयर एंड दैट इज अ थर्ड पार्टी. वी कॉल हिम फ्रॉम आउटसाइड. वी आस्क हिम कि आप हमारे ये पुराने एसेट्स की वैल्यू डालो. एंड असेसमेंट रीअसेसमेंट इज बीइंग डन बाय अस ओनली या वन ऑफ माय क्रेडिटर इन्फॉर्म मी दैट आई एम अलाउइंग यू द डिस्काउंट. So in that case, that liability comes down and sometimes a new liability arises. For that purpose, we use the word reassessment for liabilities and revaluation for assets. For that purpose, we prepare revaluation account already discussed full fledged. We have discussed in our admission chapter, right? Some of the book says or some of the author says, it is not essential that every time this account is being named as revaluation account. Sometimes you can call it P&L adjustment account. It means ki that is then another name of revaluation account. If somebody puts the option P&L account debited to asset, yeah, P&L adjustment account debited to machinery, so that entry can also be correct. ठीक है. और वो किस चीज की एंट्री होगी? When the value of asset comes down. So don't get confused. ये वाला account तो हमने कभी करवाया ही नहीं था. It is another name of revaluation account, right? So whenever the assets increase in asset, we pass the entry, bolo, fixed asset account debited to, bolo, revaluation account or P&L adjustment account. Or P&L adjustment account. And whenever the decrease in asset is there, we just reverse this entry. Decrease in asset, main kaise record karungi? Bolo. Revaluation account debited or P&L adjustment account debited. We never or we rarely open this account. जब तक वो खुद question में नहीं कहता हम इस account को open नहीं करते. हम आमतौर पर revaluation account की help से ही entries pass करते हैं. P&L adjustment account to that particular asset. For example, that asset's name is machinery. So these are the two entries. Either the assets are being increased or the assets are being decreased. So same case we will be applying with our liabilities. If the liabilities tends to increase, what entry we pass? Increase in liability. Sara kuch kiya hua, I'm just repeating it. Increase in liability means revaluation or P&L adjustment account debited to liabilities name. For example, liabilities name is outstanding salary. And I assume that is unrecorded salary. And he writes in the question, outstanding salary is provided for. Means it was not already recorded in our books of accounts earlier. Now we will be recording it. This is what we call outstanding salary is provided for. And whenever there is decrease in liability, yes, tell me the entry. For example, liability ka naam BP hai. Bills payable comes down. So I will be debiting it. Bills payable account debited to what? Revaluation account, or we call it profit and loss adjustment account. Any doubt to anyone? Is there any confusion? So these are the four transactions whereby I am putting the line. Assets are liability ka badhna, liability ka kam hona. Asset ka badhna, asset ka kam hona. Theek hai? Then ultimately we will be finding out the net result of my revaluation account. It can either be profit or it can be the loss, right? In case of profit, what entry we pass? Raise your hand. In case of profit, what entry we pass? Yes, good. यही सुनना था मैंने. रिवैल्यूएशन डेबिट होना है प्रॉफिट के केस में. इन केस ऑफ प्रॉफिट आप याद करो ना, क्योंकि अकाउंट लेजर अकाउंट आपको याद हो चुका होता है तो प्रॉफिट हमेशा डेबिट साइड पे आता है. तो एंट्री क्या बनेगी? रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. क्योंकि ये चैप्टर चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है तो क्वेश्चन अराइज होता है कौन सी रेशियो में? ओल्ड रेशियो. ठीक है. गेनिंग सेक्रीफाइसिंग मैं कभी यहाँ पे नहीं यूज करूंगी. इट इज टू बी डन इन ओल्ड रेशियो. सो दिस विल बी रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड, बोलो, टू एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, क्योंकि चैप्टर एग्जिस्टिंग पार्टनर का ही है. टू एग्जिस्टिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डन इन विच रेशियो? इन ओल्ड रेशियो. डन. एक दो इलस्ट्रेशन के बाद उसमें रिवैल्यूएशन का ही नया टॉपिक स्टार्ट करना, बिकॉज द कॉन्सेप्ट इज वेरी इजी. वी विल बी वाइंडिंग अप दिस टॉपिक विद इन टू और थ्री इलस्ट्रेशन. Now tell me, in case of loss,
लॉस है तो पार्टनर्स की कैपिटल डेबिट होंगी, ठीक है, एंट्री बनेगी एग्जिस्टिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू व्हाट? यस टू व्हाट? हाँ जी सर, अगर आता है तो छोड़ देते हैं चैप्टर, मैं रेशियो करवाऊंगी क्योंकि रेशियो का प्रोजेक्ट भी बनाना है. शुड आई लीव? इन द बिगिनिंग आई टोल्ड यू टेक आउट योर नोटबुक, यू हैवंट. टू रिवैल्यूएशन अकाउंट. डन. सो प्रॉफिट केस डन, लॉस केस डन. लेट्स सी द इलस्ट्रेशन रिलेटिंग टू इट. थ्योरी में कुछ रहता है? यस. थ्री मोर केसेस आई हैव टू टेल यू. एंड ही मेड द केस ऑन पेज नंबर 4.21, दैट इज एक्सपेंसेस ऑन रिवैल्यूएशन. Sometimes what happened, when you revalue your asset and you reassess your liability, you need to incur such an expense. And that expenses we call revaluation expenses, and he call it in your book expenses on revaluation. For that purpose, all the partners decide to appoint one of the partner as the in charge of revaluation process. मान लो question में तीन partner हैं और तीनों ने मिलके decide किया. For example, they are A, B and C. B and C told A that let you be made the in charge of revaluation process. You are so active in your task, and you know so many persons who can come to our organization and they can revalue our assets. So you just tie up with that surveyor jo hamare assets ki revaluation kare. So he took that responsibility. He has been made the in charge of that revaluation process. But kyunki wo kaam zyada kar raha hai, baakiyon ke comparison mein he demand a salary. सैलरी आमतौर पे इंप्लॉय को मिलती है, तो वी विल बी गिविंग हिम रेमुनरेशन. रेमुनरेशन इज ऑलवेज बीइंग प्रोवाइडेड फॉर सम टेंपरेरी जॉब, एंड दैट पर्सन और दैट पार्टनर इज बीइंग टेंपरेरली मेड द इन चार्ज ऑफ द रिवैल्यूएशन प्रोसेस. सो वी विल नॉट बी कॉलिंग सैलरी, वी विल बी कॉलिंग इट रेमुनरेशन. ठीक है, तो क्वेश्चन में लिखा होगा रेमुनरेशन फर्म एग्रीड टू पे रेमुनरेशन टू ए. ठीक है, तो एंट्री क्या बनेगी जरा ध्यान से देखना. एंड व्हाई वी आर पेइंग रेमुनरेशन टू ए, बिकॉज A is holding the responsibility of revaluing the asset. ठीक है, assets की revaluation का सारा काम A करवाएगा, so हम A को remuneration देंगे. कहीं पे भी remuneration word entry में नहीं आएगा, I will be passing this in because I am just making it due. कोई भी चीज partner को देनी है, कोई भी cash partner को देना है, तो हमेशा उसकी capital बढ़ा लेनी है. Narration will tell you about it being remuneration due to A. कहीं पे मैंने रेमुनरेशन वर्ड डेबिट नहीं किया, मैंने नरेशन में सिर्फ लिखा बीइंग रेमुनरेशन ड्यू. गॉट इट? डन. अगर यही खर्चा फर्म खुद करती है तो एंट्री बनेगी रिवैल्यूएशन टू कैश, क्योंकि फिर फर्म का अपना कैश गया टू कैश. मींस फर्म ने एक ही कोई ड्यूटी नहीं लगाई, फर्म कहती है हम खुद ही सर्वेयर बुलाएंगे, हम खुद ही उससे वैल्यूएशन करवाएंगे और बदले में हम सर्वेयर को पेमेंट करेंगे. यहां पे अगर मैंने ए को इंचार्ज बनाया तो पेमेंट ए करेगा सर्वेयर को, बदले में हम उसे रेम्यूनरेशन देंगे. ही टुक द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डू ऑल द रिवैल्यूएशन वर्क और वैल्यूएशन वर्क. वी विल जस्ट बी पासिंग द एंट्री फॉर रेम्यूनरेशन ड्यू. एंड समटाइम्स व्हाट हैपेंड, हमने ए को इंचार्ज बनाया, ठीक है, और ए को बोला सारे खर्चे तूने पे करने हैं, बदले में हम तेरे को रेम्यूनरेशन देंगे. पर ए के पास तब पेमेंट के लिए पैसे नहीं है, सो फर्म इज मेकिंग पेमेंट ऑन बिहाफ ऑफ ए. तो ए को फिलहाल अपना डेटर बनाएंगे और कैश का आउटफ्लो दिखाएंगे. एंट्री बनेगी एज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू कैश अकाउंट. एज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू कैश अकाउंट. आई एम रिपीटिंग ऑल द थ्री पॉइंट्स अगेन. हियर बाय आई मेड मिस्टर ए द इन चार्ज ऑफ रिवैल्यूएशन वर्क. बदले में हम उसे रिवॉर्ड दे रहे हैं, दैट रिवॉर्ड वी कॉल रेम्यूनरेशन. एंट्री बनेगी रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिटेड टू एज कैपिटल. साथ में ए को बोला कि हमने तेरे को रेम्यूनरेशन दे दी है, अब सारे खर्चे तूने करने हैं. मान लो क्वेश्चन में लिखा है ऑल द एक्सपेंसेस ऑफ रिवैल्यूएशन पेड बाय ए, विल यू पास एनी एंट्री? क्वेश्चन में लिखा है फर्म एग्रीड टू पे टू ए रेम्यूनरेशन रुपीज 5000 एंड द एक्चुअल एक्सपेंसेस वर 4500, विल यू पास एनी एंट्री ऑफ 4500? नो, बिकॉज दैट इज द पर्सनल अफेयर ऑफ ए. ए अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में पास करेगा, फर्म को क्या लेना देना? फर्म ने सिर्फ रेम्यूनरेशन की एंट्री करनी. अब रेमुनेशन मिली 5000 और एक्चुअल खर्चा हुआ 6000, हम तो भी कोई एंट्री नहीं करेंगे. ए की अपनी ड्यूटी बनती थी कि वो खर्चे कम करे रेमुनेशन से, बट ए एक्चुअली पेड मोर देन द रेमुनेशन. व्हाट टू डू?
फर्म उसका कुछ भी नहीं करेगी, फर्म उसकी कोई एंट्री नहीं करेगी। फर्म कब एंट्री करेगी? जब ए के बिहाफ के ऊपर फर्म पेमेंट कर रही, तब एंट्री क्या आएगी? ए इज कैपिटल अकाउंट डेबिटेड टू कैश। यस स्टूडेंट्स, रिमेंबर वन थिंग, इन प्लस वन क्लास ऑल्सो वी डिड दिस केस, व्हेन यू मेक द पेमेंट ऑन समबडीज बिहाफ, तो आप उस बंदे को उतने टाइम पीरियड के लिए अपना डेटर बना लेते हैं और कैश का आउटफ्लो शो करते हैं। देन दोनों में से कोई भी केस नहीं है, फर्म अपने खर्चे खुद पे करती है, देन रिवैल्यूएशन टू कैश, दैट्स इट। सो दिस इज द वे, ठीक है? एनी डाउट टू एनीवन? पेज नंबर 4.20, पेज नंबर 4.21 पे सारा कुछ यही लिखा हुआ है। एंड देन ही पास द जर्नल एंट्रीज, आपको आती है जर्नल एंट्रीज, मैं दोबारा नहीं करवाऊंगी सारी। फिर आपको रिवैल्यूएशन अकाउंट भी बनाना आता है, उसका स्पेसिमन दिया है, क्योंकि आमतौर पे टीचर्स पहले चैप्टर नंबर फोर्थ करवाते हैं, बाद में फिफ्थ। हमने फिफ्थ पहले किया है और फोर्थ हम बाद में कर रहे हैं, तो हम फिफ्थ चैप्टर में ये सारा कुछ कर चुके हैं। दैट वॉज आर एडमिशन ऑफ अपार्टमेंट, राइट? तो हमें रिवैल्यूएशन अकाउंट पहले से ही बनाना आता है। हमें पता है अगर क्रेडिट साइड बड़ी हो और डेबिट साइड छोटी हो इस अकाउंट की, तो प्रॉफिट होता है। एंड इफ रिवर्स हैपन, द डेबिट साइड इज मोर देन द क्रेडिट साइड, तो लॉस होता है। सी 14th इलस्ट्रेशन। कम एट इलस्ट्रेशन नंबर 14th एवरीवन, लेट्स रीड इट, इलस्ट्रेशन नंबर 14। अब एडमिशन का थोड़ा सा फंडा याद रखिएगा। जब कभी भी क्वेश्चन आता था बैलेंस शीट के फॉर्म में, मैं हमेशा सुजेस्ट करती थी, रीड द कंटेंट ऑफ बैलेंस शीट। इज देयर एनीथिंग डिस्ट्रीब्यूटेबल? यस। दो चीजें मैंने झट से देख ली, वन इज जर्नल रिजर्व इज टू बी डिवाइडेड, एंड सेकंड इज WCR इज टू बी डिवाइडेड ऑन द लायबिलिटी साइड। व्हेन आई सी माय एसेट साइड, देयर इज नो फिक्टिशियस एसेट, देयर इज नो एग्जिस्टिंग गुडविल। एम आई क्लियर? इट मींस कि एसेट साइड में कुछ भी डिवाइड करने को नहीं है, तो कौन मेरे को बताएगा जर्नल रिजर्व जब हम डिवाइड करेंगे तो जर्नल एंट्री क्या करेंगे? पहली एंट्री हमेशा वही करनी है बैलेंस शीट के आइटम्स की। अभी मैंने क्वेश्चन पढ़ा था, मेरे माइंड में जल्दी से आया कि लायबिलिटी साइड में कुछ डिवाइड करने को तो नहीं है। सो आई डू फाइंड टू आइटम्स, वन इज जनरल रिजर्व एंड अदर इज WCR, एंड व्हेनेवर WCR अपीयर्स, देन आई फाइंड इज देयर एनी क्लेम रिगार्डिंग इट, देन आई हैव टू सर्च दैट क्लेम, क्योंकि मेरे को जर्नल एंट्री में क्लेम भी ट्रांसफर करना है। जो बच जाएगा पार्टनर्स को वो मिलेगा, सारा थोड़ी ना दे देना उठा के। So these two things are very very important, and I always call them the hidden adjustment. इसके बारे में question में कभी नहीं लिखता, आपको खुद याद रखना। Got it? General reserve divide करें फिर। What entry we pass for the distribution of general reserve? This is general reserve account debited. I must write read the partners' name. They are Anil, Manvi, and Payal, and they are 5/10, 3/10, and 2/10. That is your sharing ratio. To Anil's capital account, to Manvi's capital account, then to Payal's capital account, to Manvi's capital account, to Payal's capital account. What was the amount of general reserve? वहां पे भी ध्यान से अमाउंट देखना, ऊपर नीचे वाली आइटम ना कोई बोल देना। This is what 20,000. So 5/10 means 10,000. 3/10 means 6,000. 2/10 means 4,000. Any doubt to anyone? Now next turn is of WCR, and then I search for the claim, and claim is given at 6th number. WCR is of 30,000 and the claim is 10,000. 10,000 claim mein transfer kar dun aur baki 20,000 partners mein divide kar dun. Yahi rule hai. Second entry har bachcha yahi karega. Theek hai? So this is what? Aapko full name likhna hota hai. WCR account debited to claim for compensation. टू बोलो अनिल्स कैपिटल, दिस इज अनिल्स कैपिटल, टू मानवीज कैपिटल, टू पायल्स कैपिटल। लेट्स डिवाइड इट। आई हैव WCR इन द क्वेश्चन 30,000, आई हैव क्लेम गिवन इन द क्वेश्चन, बाकी 20,000 बचा है, इसी रेशियो में डिवाइड करना। बार बार रेशियो थोड़ा लगानी है, जहां पे मैं कर चुकी हूं आई विल बी टेकिंग दैट अमाउंट ओनली। This is 10,000, 6,000, and the third partner will get out of this 4,000. Any doubt to anyone? चले आगे। अब next step बोलो। पहली line पढ़ो। अब question की पहली line पढ़ो। They decided to change the profit sharing ratio. Okay, you tell me. Is there any need to calculate gain and sacrifice? No, because there is no treatment of goodwill. And he has not said that journal reserve is not to be distributed. Journal reserve तो मैंने distribute किया। जब वो कहते हैं जर्नल रिजर्व इज नॉट टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड, देन ओनली द गेनिंग पार्टनर्स आर टू बी डेबिटेड एंड सैक्रिफाइसिंग पार्टनर्स आर टू बी क्रेडिटेड। एम आई क्लियर टू यू? सो अगली एंट्रीज मेरे को लगता है रिवैल्यूएशन की रह गई हमारी,
ठीक है, चलो जी रिवैल्यूएशन की एंट्रीज करवाओ, कंबाइन करेंगे, कंपाउंड एंट्रीज करेंगे, रिवैल्यूएशन की सारी करके देन वी विल वाइंड अप टुडेस लेक्चर। चलिए जी, लेट्स डिस्कस। लैंड एंड बिल्डिंग इज टू बी अप्रिशिएटेड, एसेट का बढ़ना इज टू बी डेबिटेड, लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट डेबिटेड। अभी रिवैल्यूएशन टू नहीं लिखती है ना, क्योंकि हो सकता है रिवैल्यूएशन में टोटल आए कोई और एसेट भी बढ़ रहा हो। सो दिस इज 10%, 26,000, 260 का 10%। देन स्टॉक इज टू बी इंक्रीज टू 1,00,000। ऑलरेडी स्टॉक कितने का है? 90,000 का। कहता 1,00,000 मैंने बढ़ाना है, एंट्री 1,00,000 से करूं, 90 से करूं कि 10,000 से करूं? यस, जब कभी भी वर्डिंग में टू है यू हैव टू टेक द डिफरेंस, जब कभी भी वर्डिंग में बाय है यू हैव टू टेक दैट अमाउंट। अगर लिखा होता स्टॉक इज टू बी इंक्रीज बाय 1,00,000 तो एंट्री में 1,00,000 आता, 1,00,000 से बढ़ा दो। अब 1,00,000 तक बढ़ाओ, ऑलरेडी कितना है 90, तो मैंने कितने से बढ़ाना है 10,000 से, एंट्री बनेगी स्टॉक अकाउंट डेबिटेड, राइट, दैट इज 10,000। नेक्स्ट टू रिवैल्यूएशन, दो ही एसेट बढ़ रहे हैं क्योंकि हमारे पास सोल्यूशन है तो हमें पता चल गया 36,000। देखें कोई एसेट कम हो रहे हैं, कोई लाइबिलिटी बढ़ रही है। मशीनरी इज टू बी रिड्यूस्ड बाय 15%, 3,50,000 का 15% कर लेंगे, दिस यू कैन डू। रिवैल्यूएशन टू मशीनरी, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट मैंने 5% क्रिएट करना है, सो डेटर्स आर 1,00,000, ठीक है। ऑन दैट 1,00,000 आई हैव टू क्रिएट 5% प्रोविजन, एम आई क्लियर? दैट इज 5,000। सो व्हाट एंट्री यू विल बी पासिंग, कंबाइंड एंट्री करेंगे, एक मशीन को रिड्यूस करने की, एक प्रोविजन क्रिएट करने की। टू मशीनरी, टू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, मशीनरी 15%, 3,50,000 का, सो आई एम कॉपिंग फ्रॉम योर बुक, 52,500 एंड इट कम्स टू मी 5,000, ओवरऑल टोटल 57,500, डन। सो पहली एडजस्टमेंट डन, दूसरी डन, तीसरी डन, चौथी भी डन। अ क्रेडिटर ऑफ रुपीज 5,000 इज नॉट टू क्लेम द ड्यूज, हेंस इट इज टू बी रिटर्न बैक। लाइन का मतलब बताओ हिंदी में, क्रेडिटर्स ऑफ रुपीज 5,000 is to be returned back. What it means? Is to be returned back. What it means? हाँ, अब दोबारा से उसे लिख दे, है ना? अच्छा, अब बताओ, लाइबिलिटी कम करनी है, रिटर्न बैक का मतलब यहां पे राइट ऑफ है, खत्म कर दो। दोबारा पढ़ो लाइन, क्रेडिटर्स ऑफ रुपीज 5,000 नॉट टू क्लेम, पहली लाइन से पता चलता है नॉट टू क्लेम द ड्यूज। 5,000 के क्रेडिटर्स अब मेरे से पैसा नहीं मांगेंगे, इसलिए राइट ऑफ कर दो ना। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ राइट ऑफ? जस्ट रिड्यूस इट, एंट्री बनेगी क्रेडिटर्स अकाउंट डेबिटेड टू रिवैल्यूएशन। वर्कमैन कंपनसेशन पहले ही कर लिया, सेवेंथ पॉइंट आई विल डिस्कस विद यू टुमारो।